जय माँ काली मित्रों, आपका हमारे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि अगर आपकी छत पर रात के समय धम धम की आवाज़ आती है या फिर रात के समय जो आपका मेन गेट होता है उसके बजने की आवाज़ आती है, या आपको रात के समय कोई आवाज़ लगाता है और जो आवाज़ होती है वो किसी परिचित की होती है। आपको ऐसा लगता है कि जो आवाज़ आ रही है वो हमारे किसी परिचित के द्वारा लगाई जा रही है और हमारा नाम लेकर के आवाज़ लगाई जाती है। अगर आपको भी रात के समय ऐसी कोई भी परिस्थिति आपके साथ होती है तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण होता है। ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जो ये पूछते हैं कि हमें रात को आवाज़ें आती है, ऐसा लगता है कि हमारी छत पे कोई चल रहा है, हमारी छत पे कोई कूद रहा है, या फिर हमारा रात को मेन गेट बजता है और जब हम जाते हैं गेट खोलते हैं तो गेट पर कोई भी नहीं होता, दूर दूर तक भी कोई नहीं होता। और जो गेट बजने का तरीका होता है वो बिल्कुल ऐसा होता है कि जैसे कोई मनुष्य गेट रात को खटखटाता है, वही खटखटाने की आवाज़ हमें अपने मेन गेट पे आती है। अगर हमारे घर में कई गेट हैं तो कई गेट में से केवल मेन गेट पर ही ये आवाज़ आती है, अन्य गेट पर इस प्रकार की कोई आवाज़ नहीं आती है। तो देखिए, इसके कई कारण होते हैं। अगर आपका मेन गेट बजता है, सबसे पहले मेन गेट की बात करते हैं। अगर आपका मेन गेट बजता है और रात के समय बजता है 11:30 से लेकर के 3:30 या 3:45 बजे के बीच में, अगर आपका मेन गेट बजता है तो आपको सावधान हो जाना चाहिए। आपको इस तरह गेट कभी नहीं खोलना चाहिए, क्योंकि जो भी आज का समय आप जानते हैं कि बहुत बुरा समय है। बहुत बुरी बुरी क्रियाएं इस संसार में की जाती हैं। काले जादू टोना किया जाता है, तंत्र किया जाता है। और आज के समय में मार्केट में आपको आसानी से ऐसे लोग मिल जाते हैं जो पैसे के लिए किसी का भी बुरा कर सकते हैं। तो इसलिए जब वो आपके लिए तंत्र भेजते हैं, यानी जब वो आपके लिए या तो कोई चौकी भेजते हैं, कोई मारण प्रयोग करते हैं, कोई मूठ चलाते हैं, जब वो आपके घर पे वो चीज़ें भेजी जाती हैं तंत्र के माध्यम से, तो वो क्या करती हैं, वो आपके मेन गेट से प्रवेश करती हैं। यानी जो आपका मेन गेट होता है, मुख्य द्वार होता है घर का, उसी से वो आपके घर में प्रवेश करती हैं। वो आपके खिड़की दरवाजे से कभी प्रवेश नहीं करेंगी। वो आपके जो पीछे का दरवाज़ा है, जिसको बैक डोर बोला जाता है, उससे भी प्रवेश नहीं करेंगी। वो केवल आपके मुख्य द्वार से प्रवेश करती हैं। तो वो प्रवेश करने के लिए क्या करती हैं, अगर खिड़की भी खुली है तो भी वो वहाँ से प्रवेश नहीं करती हैं। तो वो प्रवेश करने के लिए क्या करती हैं, आपका जो मेन गेट होता है उसको खटखटाती हैं। तो जब आप उठते हैं और उस मेन गेट को खोलते हैं, तो जैसे ही आप मेन गेट खोलते हैं तो वो जो तंत्र क्रिया होती है आपके घर में प्रवेश कर दी जाती है। यानी वो आपके घर में प्रवेश कर जाती है, या तो कोई आत्मा छोड़ी जाती है जो किसी व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कर जाती है। और जब वो तंत्र आपके घर में प्रवेश कर जाता है तो आपके घर में बहुत सारी परेशानियां शुरू हो जाती है। आपके घर में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, बीमारियां आने लगती हैं, पैसा व्यर्थ के कामों में जाना शुरू हो जाता है, आपके घर की सुख शांति बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो ये तंत्र क्रिया करने से आपका घर बर्बादी की ओर चलने लगता है। एक कारण तो ये होता है। दूसरा कारण जो हमारा स्वयं का भी अनुभव है, दूसरा कारण ये होता है कि रात को अगर आपका मेन गेट बजता है तो उस समय पर आपको एक बात ध्यान देने वाली है कि क्या आपका घर किस जगह पर स्थित है, यानी किस स्थिति में आपका घर है, आप किस जगह पर रहते हो। अगर आपका घर चौराहे के पास है, अगर आपका घर किसी तिराहे के पास है, अगर आपका घर किसी शमशान के पास है, कब्रिस्तान के पास है, या रेलवे लाइन के पास है, जो रेलवे लाइन होती है उसके पास अगर आपका घर है, तो इस तरह के जो घर होते हैं उन घरों में इस तरह की बातें बहुत ज़्यादा अनुभव की जाती हैं। इसका कारण होता है कि जो अतृप्त आत्माएं होती हैं, जो कहते हैं इतर योनियों की जो आत्माएं होती हैं, वो भटकती हैं। और जब वो भटकती हैं तो वो क्या करती हैं, वो दूसरों के घरों में प्रवेश करना चाहती हैं। तो रात के समय वो आपके मेन गेट को खटखटाती हैं आपके घर में प्रवेश करने के लिए। और ये चीज़ हम ये नहीं कहते कि हम किसी आधार पे नहीं बता रहे, ये हम अपने स्वयं के आधार पर बता रहे हैं। हमारे सामने कई बातें आ भी चुकी हैं, कई व्यक्तियों ने हमारे सामने ये बातें बताई भी हैं कि हमारा गेट बजता है, रात को बजता है, जब हम अपना दरवाज़ा खोलते हैं तो उस गेट के बाहर कोई नहीं होता। और वो बात हमें एक ऐसे व्यक्ति ने बताई है जिसका घर चौराहे पर स्थित है। तो जो चौराहे पर जो आत्माएं होती हैं, या रेलवे स्टेशन के पास जो होती है, रेलवे ट्रैक के पास अगर आपका घर होता है, तो वहाँ पर भी इस तरह की अतृप्त आत्माएं घूमती रहती है। क्योंकि जिनकी मृत्यु
अकारण होती है और आकस्मिक हो जाती है, यानी अकाल मृत्यु जिनकी हो जाती है तो वो आत्माएं भटकती रहती हैं, तो वो पास के घरों में जाकर के शरण लेना चाहती हैं। वो आपके घर में प्रवेश करती है, किसी के शरीर में प्रवेश करती हैं और अपने खाने पीने की, भोजन की अच्छी व्यवस्था करती हैं और आपके घर में परेशानियां शुरू करती हैं। इसलिए अगर आपका घर किसी ऐसी परिस्थिति में है तो आपको ये सोचने वाली बात है। और अगर आपके साथ ही ऐसा होता है, अगर रात के समय आपका गेट बजता है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको वो गेट बिल्कुल नहीं खोलना है, क्योंकि अगर कोई भी परिचित होगा तो वो आपको फ़ोन करेगा, क्योंकि आज के समय में फ़ोन की फैसिलिटी चल चुकी है। अगर आप गेट नहीं खोलेंगे तो वो आपको फ़ोन करेगा कि आप फ़ोन उठाइए और हमारा गेट खोलिए। तो जब अगर आपको कोई फ़ोन नहीं कर रहा है, गेट बज रहा है, तो आपको गेट बिल्कुल नहीं खोलना है, आपको लेटे रहना है। दूसरी बात, कई बार आपको ऐसा लगता है कि रात के समय हमें कोई परिचित आवाज़ लगाता है, आपका नाम लेकर के भी आवाज़ लगा सकता है, या फिर एक अलग ही कुछ भी बोल सकता है, वो कुछ भी संबोधन आपके लिए कर सकता है। अगर वो आपको आवाज़ लगाता है तो ये आवाज़ भी जो है आत्माओं के द्वारा ही लगाई जाती है, या फिर जो चौकी या मूठ छोड़ी जाती है या हांडी आपके ऊपर छोड़ी जाती है, तो वो आती हैं आपके गेट पर आकर के आपको आवाज़ लगाती है 3 बार। अगर आप आवाज़ का उत्तर दे देते हैं तो वो तंत्र आपके ऊपर हो जाता है। तो इसलिए कभी भी, एक तो रात के समय जो भी आवाज़ आती है आपको उसका उत्तर नहीं देना है। शाम के समय भी कभी कभी ऐसा होता है, जब संध्या समय होता है तो उस समय पर भी कई बार ऐसा होता है कि इस तरह की आवाज़ें सुनने को मिलती हैं, जो किसी परिचित की आवाज़ में आपको आवाज़ लगाई जाती है। तो ये आत्माएं होती हैं, प्रेत होते हैं, जो इस तरह की आवाज़ लगा करके आपको बुलाते हैं और आपके शरीर पर कब्जा कर लेते हैं। दूसरी बात, कई बार आप देखते हैं कि रात के समय आपको छत पर आवाज़ आती है, और छत पर जो आवाज़ होती है वो धम धम की भी होती है, किसी के चलने की भी होती है, किसी के घुंघरू की भी होती है। तो आपको ऐसा लगता है, आप, बहुत से बच्चे हमसे ये प्रश्न भी करते हैं कि माँ, हमें इस तरह की आवाज़ अपनी छत पर आती है, घुंघरू की भी आती है, क्या वो किसी देवी की आवाज़ है या वो किसी नकारात्मक ऊर्जा की आवाज़ है? तो हम यही कहते हैं, बेटा, देवी की आवाज़ रात को नहीं आती। देवी की जब आवाज़ आती है तो आप उससे भयभीत नहीं होते, और देवियाँ इस तरह के जो आवाज़ें होती हैं वो छत पर नहीं आती, वो आपके आसपास आती हैं, क्योंकि कोई भी जो सकारात्मक शक्ति होती है उसका अनुभव हमारे आसपास होता है। वो हमें दूर जा कर के कोई पायल की आवाज़ नहीं छनकाएगी, किसी धमधम की आवाज़ नहीं करेगी। अगर कोई भी आपको धमधम की आवाज़ आती है, पायल की आवाज़ आती है, तो वो आसुरी शक्ति होती है जो आपको परेशान करती हैं, आपको डराती हैं। अगर आपकी छत पर धमधम की आवाज़ आती है, पायलों की आवाज़ आती है, या फिर आपके आसपास कोई ऐसी जगह है जैसे कि कोई शमशान घाट है या कब्रिस्तान है या अस्पताल भी है। कुछ अस्पताल ऐसे होते हैं जो बहुत पुराने होते हैं, सरकारी अस्पताल होते हैं, तो वहाँ पर बहुत सारी ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनकी आकस्मिक रूप से मृत्यु हो जाती है, अकाल मृत्यु हो जाती है। तो उनकी आत्माएं भी अस्पताल में भी भटकती रहती हैं, और अस्पताल के आसपास जो घर होते हैं उसमें भी वो कुछ ना कुछ परेशानी पैदा करती रहती हैं। तो ऐसी जगहों पर अगर आपके मकान हैं तो आपको सतर्क रहना चाहिए, कुछ सावधानियां आपको रखनी चाहिए, क्योंकि आसुरी शक्तियां, इतर योनियों वाली आत्माएं आपके आसपास भटकती रहेंगी और आपको परेशान करती रहेंगी। साथ ही आपको अपनी सुरक्षा के लिए बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए, और दुर्गा कवच का पाठ आपको करना चाहिए, और एक अनुष्ठान ऐसा जरूर करना चाहिए जो आपकी सुरक्षा के लिए हो। उसमें आप बजरंग बाण का अनुष्ठान भी कर सकते हैं, राम रक्षा स्तोत्र का भी कर सकते हैं, और श्री दुर्गा कवच का भी कर सकते हैं। तो उसका आपको अनुष्ठान जरूर करना चाहिए। और अपने घर में भी बच्चों को हम एक वीडियो जल्दी ही अपलोड करने वाले हैं, जिसमें हम आपको जानकारी देंगे कि आप स्वयं का रक्षा कवच आप कैसे बना सकते हैं और अपने घर परिवार की सुरक्षा कैसे कर सकते हैं। वो वीडियो जल्दी ही अपलोड होगी, तो आप उससे जो भी जानकारी दी जाएगी, आप उससे रिलेटेड उसी प्रकार से, उसी विधि से आप कवच तैयार करना और अपने परिवार की और अपने घर की सुरक्षा करना। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करते रहे, आप पे अपना पूर्ण आशीर्वाद बना के रखिए। जय माँ काली, जय महाकाल।